हेलो दोस्तों, मैं विजय सिंह आपका स्वागत करता हूं अपने और आपके यूट्यूब चैनल प्रॉफिट मंत्रा में। दोस्तों, अभी टाइम हो रहा है 1 पीएम और आज डेट है 23 सितंबर 2019। क्या ज़बरदस्त तूफ़ानी मार्केट है। इस तूफ़ानी चाल में आप कहीं भी एंट्री ले रहे होंगे आप मुझे अच्छे स्टॉक्स में या और इंडेक्स में, तो आपको प्रॉफिट डेफिनेटली बन रहा होगा। दोस्तों, कहीं से भी एंट्री आप ले रहे हैं, अगर बीच में भी एंट्री लिए होंगे तो आप वहां से काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाए होंगे। दोस्तों, बहरहाल ये वीडियो आपको आईडीएफसी बैंक के आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के ऊपर है। जैसा कि आप यहाँ पे स्टॉक्स में यहाँ पे आप देख रहे हैं, और ये डेली चार्ट है। मैं डेली चार्ट इसलिए ओपन किया हूँ ताकि मैं आपको बहुत अच्छे से ये समझा सकूँ कि आपको एंट्री कहाँ लेना है, ठीक है, और जो एसएल है वो कहाँ पे लेना चाहिए, ठीक है। लास्ट वाला वीडियो में आप सबका बहुत सारा प्यार मिला है लाइक और व्यूज़ के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर दोनों कीजिए, कमेंट भी कीजिए आपको कैसा लगता है, ठीक है। दोस्तों, कुछ लोगों का सवाल था कि मैंने लास्ट वीडियो में आईडीएफसी फर्स्ट बैंक वाले जो वीडियो था उसमें मैंने लेवल नहीं दिया कि कहाँ से बाई करना चाहिए था। आप वीडियो अगर देखेंगे और आप सही तरीके से ट्रेडिंग करते हैं तो आपको पता होगा कि कहाँ से एंट्री लेना है। लेकिन अभी तक एंट्री वो लेवल आया नहीं जो भी लेवल मैंने वहाँ पे बोला हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अभी जो प्राइस चल रहा है वो 43.75 लाइव मार्केट है, और यहाँ पे अभी आपको एनएससी डेटा भी मैं दिखाऊंगा। लेकिन जो चीज़ है ये देखिए, एक ट्रेंड लाइन है, ये सारे जो बॉक्सेस बने हैं ये एक तरह का एनालिसिस है, और ये हर टाइम फ्रेम के हिसाब से मैंने इसको सेट किया है, ठीक है। यहाँ से कंसोलिडेट हो रहा है, यहाँ भी ये जब भी आ रहा प्राइस तो यहाँ से डिक्लाइन हो रहा। दोस्तों, नीचे में यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, ठीक है, तो और यहाँ आके सपोर्ट लिया है। तो एक ये ट्रेंड लाइन मेरा लगा हुआ है और एक ये अपर साइड का ट्रेंड लाइन लगा हुआ है। दोस्तों, अब यहाँ पे आपको एंट्री कहाँ लेना चाहिए? दोस्तों, अभी आप एंट्री अगर आप थोड़ा सा क्वांटिटी करके आप बाई करते हो तो आप करंट प्राइस पे भी बाई कर सकते हो। जो प्राइस अभी चल रहा है अभी भी आप बाई कर सकते हो, और इसको साल 2 साल 3 साल के लिए आप होल्ड करो, काफ़ी अच्छा ये सोने की चिड़िया साबित होगी। यहाँ पे देखिए जो सपोर्ट है इसका 40 का सपोर्ट अहम लग रहा है यहाँ पे, और जो उसके नीचे 37.50 का एक लेवल है जो काफ़ी अच्छा सपोर्ट का काम करेगा, मेजर सपोर्ट का काम करेगा। वैसे 40 का लेवल टूटना नहीं चाहिए जहाँ तक मुझे लगता है, ठीक है। और टूटता है तो भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। वहाँ से नीचे एक और मेजर सपोर्ट है 37.50 का। यहाँ पे देखिए अभी इंट्रीज जो सेफ साइड में आप एंट्री लेते हैं तो इस कैंडल के ऊपर, इस लाइन के ऊपर, इस बॉक्स के ऊपर ही आप अगर सेफ साइड चलना चाहते हो, सेफ साइड में अभी करंट प्राइस नहीं लेना है, सीएमपी पे बाई नहीं करना है, तो आपको बहुत सेफ साइड खेलना है। तो आप यहाँ से 46 इसका लेवल हम लोग देख लेते हैं एक बार। 46.75 का लेवल है, तो आप 47 के ऊपर आप बाई, 47 के आसपास आप 47 पे आप बाई कीजिए और डेफिनेटली आपको पैसा बनेगा। दोस्तों, और ये जो रेजिस्टेंस है मैं आपको ये भी मैं बताऊंगा कि आपको ये जब ऐसे चलेगा तो यहाँ का एक रेजिस्टेंस आएगा 42.83 का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए क्योंकि यहाँ से भी प्राइस डिक्लाइन हो सकता है। लेकिन अगर बहरहाल अगर यहाँ से अगर ये ब्रेकआउट दे दिया इस लाइन के ऊपर तो ये प्राइस 100 रुपीज़ का आपको साल से 2 साल में आपको देखने को मिलेगा, जस्ट डबल, ठीक है। दोस्तों, मुझे यहाँ पे मैं कोई इंट्राडे लेवल नहीं बता रहा हूँ, ये पोजिशनल है और लॉन्ग टर्म के लिए है। दोस्तों, अगर आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके पैसा डालते हैं सिप वाइज में, सिप सिस्टम में, तो एज ए सिस्टम में, तो आपका पैसा डेफिनेटली बनेगा। और मुझे लगता है कि यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा पैसा बन सकता है अगर जो सेफ साइड मैंने बताया है अगर वहाँ से आप ट्रेडिंग लेते हो तो, ठीक है। अगर आप सीएमपी पे भी बाई करते हो तो डेफिनेटली आपको पैसा बनेगा, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन सीएमपी पे थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा है, प्राइस यहाँ से बार बार डिक्लाइन हो रहा है। अगर आप यहाँ पे बाई करते हो तो यहाँ पे आपको बेचना ही चाहिए, निकल जाना चाहिए, ठीक है। और इसके ऊपर
आपको बाई मिलता है 47 के आसपास, आप 47 पे बाई करते हो तो काफ़ी अच्छा यहाँ से रैली मिल सकता है, और वो 52.53 के आसपास जा सकता है, 52-53 के आसपास जा सकता है, 55 भी जा सकता है। लेकिन अगर ये ट्रेंड लाइन को इसने क्रॉस कर दिया, 53.80 का लेवल आता है मेरे हिसाब से, तो वो अब टूटता है और ब्रेकआउट मिलता है, तो वहाँ से रैली मुझे 80 और 100 का लेवल दिख रहा है साल से 2 साल के बीच में। तो ये चीज़ मेरा जो लेवल था मैं आपको अभी डेफिनेटली बहुत ही क्लियर शब्दों में बताया है। आपको उसमें कुछ शिकायत था, इसमें मुझे लगता है कोई शिकायत नहीं होगी। और अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी क्वेरी हो, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो मेरे नंबर पे भी और कमेंट बॉक्स के थ्रू भी। अब हम लोग यहाँ हम चलते हैं यहाँ पे एनएससी के डेटा पे, जहाँ पे मैंने खोल के रखा है। यहाँ पे देखिए आज का जो अभी लास्ट प्राइस 43.85 करीब 0.25% का उछाल है। यहाँ पे प्रीवियस जो क्लोजिंग था वो 43.10, ओपन हुआ था 43.95 का, हाई बनाया इसने 44.55 का, लो बनाया इसने 42.85 का। अभी क्लोजिंग इसलिए नहीं है क्योंकि क्लोजिंग अभी 330 पे होता है। तो यहाँ पे देखिए बाइंग क्वांटिटी लगे हुए हैं, सेल क्वांटिटी हो रहे हैं, क्योंकि इंट्राडे अभी लाइव मार्केट है, तो यहाँ पे बाई सेल दोनों होगा। और इसका जो अभी 52 वीक जो है 32.70 जो और यहाँ पे 52 वीक हाई जो है 56.85। अगर देखिए ये वहीं के आसपास रेंज आ रहा 53 का, जो मैंने बोला था ब्रेकआउट होता है तो काफ़ी अच्छा रैली मिल सकता है। तो यहाँ पे देखिए करीब अभी तक 12 बजे तक आपको 1 करोड़ से ऊपर का क्वांटिटी ट्रेड हो चुका है, और यहाँ पे डिलीवरी क्वांटिटी करीब 48 लाख के आसपास है, और 47% का डिलीवरी का क्वांटिटी लगा हुआ है। तो यहाँ पे ये बहरहाल जो डेटा आपको 4 बजे बाद आपको क्लियर दिख जाएगा कितना आपका एक्चुअल में डिलीवरी हुआ है, यहाँ पे कितने परसेंटेज में, कितने क्वांटिटी में, वो आपको यहाँ पे 4 बजे बाद मिल सकता है। अगर आप वीडियो थोड़ा लेट में देखोगे तो आप जाके एनएससी के डेटा पे जाके चेक कर लेना दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो सकता है आईडीएफसी बैंक में। ये बहुत आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में जो सपोर्ट लेवल मैंने बताया है, हर तरफ से जो रेजिस्टेंस मैंने बताया है, वो सब चीज़ मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया है, और मुझे ऐसा लगता है कि आपको प्रॉफिट होगा। मेरे माध्यम से नहीं दोस्तों, आपके इन्वेस्ट के माध्यम से थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट कीजिए। अगर आप लंबे समय के लिए हैं और छोटे शॉर्ट टर्म के लिए हैं, थोड़ा सा आपके हिसाब से रिस्क और रिवार्ड, रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आप इसमें बाई कर सकते हो। और बाई करने से पहले दोस्तों अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लीजिए। और आशा करता हूं कि मैंने इस वीडियो में काफ़ी कुछ आप सबको क्लियर कर दिया, जो लास्ट वीडियो में कन्फ्यूजन था बहुत सारे लोगों को। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक सोने की चिड़िया बनने वाला है, मैं आपको आज बता रहा हूँ। आप लिख के ले लो मेरे से। और मुझे जो चार्ट के हिसाब से हर टाइम बड़े बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से, ये डेली चार्ट है, इससे बड़ा टाइम फ्रेम भी यही कह रहा है। ये ब्रेकआउट हो गया, जो मैंने सेफ साइड बताया वहाँ पे अगर आप बाई करते हो तो आपको डेफिनेटली पैसा बनने वाला है दोस्तों। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।